फ्रेंड्स, क्या आपको पता है हमारी अर्थ पर सबसे एक्टिव वोल्केनो कौन सा है? अभी के टाइम में एक्टिव वोल्केनो है किलियो, जो अमेरिका के हवाई में स्थित है। मई 2018 में जब ये इरेप्ट हुआ तो इसका लावा 27 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहने लगा। एक महीने के अंदर अंदर इसने 14 स्क्वायर माइल की ज़मीन को तबाह कर दिया और 2000 लोगों के घरों को जला के राख कर दिया। इस वोल्केनो के नज़दीक जाके इंसान ये महसूस कर सकता है कि हमारी पृथ्वी अंदर से कितने भयंकर रूप से लावा के रूप में खौल रही है। फ्रेंड्स, ऐसे ही और फैक्ट्स के लिए हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।